है गाइस, क्रेडिबिलिटी बॉयज बैक हियर। सो इस वाली वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक नया हेलमेट जो कि मैं फ्लिपकार्ट से ख़रीदा हूँ और ब्लैक कलर का है, हरक्यूलेस का। तो चलो लेट्स खोलते हैं। आगे देखो, अभी इसके अंदर है हरक्यूलेस का पैक। ये थोड़ा गंदा हो गया है, देख सकते हैं आप, थोड़ा गंदा हो गया है, फिर भी चलेगा। अंदर अच्छा है। अरे उड़ा दिया। इसके अंदर रख के खोलते हैं तो ये लिखा गया साइकिलिंग हेलमेट। साइज अवेलेबल्स भी है इधर, स्मॉल मीडियम लार्ज। तो इसे ओपन करते हैं। तो ये रहा हमारा हेलमेट। ब्लैक कलर का आएगा, मैट फिनिश का ब्लैक कलर का आएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। मैं इसे खोल रहा हूँ। ये देखिए मैट कलर का आया है, अच्छा कलर ब्लैक है। और इधर आपको मिल जाएगा, ये आगे लगाने के लिए इधर होल्स दिया गया है और प्लेस का है, और वे पीछे में एडजस्ट करने के लिए भी है। तो चलो लगाते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मैं इसको लगा चुका हूँ, जो कि बहुत अच्छा लग रहा है। और अभी मैं इसे पहन के दिखाऊंगा। देख सकते हैं जैसे कि फिटिंग और पीछे ये पूरा फिट हो चुका है, हिलेगा भी नहीं और अच्छा लग रहा है, कंफर्टेबल है। और ये साइकिलिंग के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, और आपके दोस्तों को ये अगर चाहिए तो शेयर कीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।